हेलो दोस्तों, पहले कंप्लेंट आई थी वॉशिंग मशीन को चेक करने गए थे, स्पिन मोटर खराब थी। आज जाएंगे स्पिन मोटर लगाने। दिल गया दिल चुके कस्टमर के घर, वॉशिंग मशीन खोलेंगे। खुद को खोया है तेरे पाने में। मोटर खोल लिए हैं। सेफ्टी के लिए स्पीड मोटर के ऊपर पन्नी लगाएंगे। मैनुअल रबर चेंज करेंगे। इनके डायग्राम के हिसाब से कनेक्शन कर लेंगे। मोटर चलने लगी है। हुस्न से तूने रोशनी मोटर भी चल रही है।